आज आपको दिखाएंगे कि अरबी ब्रीडर किस तरह से ब्रीड करवा के लाखों रुपए महीने का कमा रहे हैं। तो सबसे पहले देखेंगे पाकिस्तान में फिंचेस का रेट बहुत ही कम है, लेकिन उन्होंने बड़े लेवल पर फिंचेस को पाल रखा है। और आप जरा इनका सेटअप चेक करें, कितने बड़े लेवल पर उन्होंने फिंचेस को रखा हुआ है। और जो बर्ड्स के कारोबार का पहला असूल है कि आपने शौक के साथ साथ कारोबार करना है, तभी आपको बेनिफिट मिलेगा। तो देखें कितने अच्छे लेवल पर उन्होंने बर्ड्स को रखा हुआ है। हमारे यहाँ क्या होता है कि छोटे छोटे पिंजरों में फिंचेस को रख लेते हैं, ना ही अच्छी ब्रीडिंग आती है, ना ही अच्छे से सेल होते हैं। तो अच्छा सेटअप लगाएं, अच्छे रेट में सेल करें। और जिसको कंप्लीट ब्रीडिंग पैकेज चाहिए, इस व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकता है।